हेलो गाइस, वेलकम टू माय इवनिंग ब्लॉग। मॉर्निंग में तो ब्लॉग मैंने अपलोड कर दिया था, इवनिंग का ब्लॉग है। अभी मैंने जस्ट बाइक पार्क करी है और जितने भी डॉग्स अभी मतलब मेरी बाइक को देख के आ जाते हैं वो सारे गेट पर खड़े हैं। तो उनके लिए ये बिस्किट्स रखे थे मैंने कल लेकर, अभी उनको वो वेट कर रहे हैं तो उनको दे के आते हैं। चलो, सब के सब ऊपर देख रहे हैं नीचे, अभी इनको बिस्किट देने जाना पड़ेगा। तो चलो भाई, आ जाओ, सारे बिस्किट खाओ। लड़ना नहीं है, ठीक है? जो लड़े तो मेरे से पड़ेगी मार। वो तीसरा भी आ गया, लल्लू प्रसाद। चल बाहर, उधर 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 उधर। खाली। तो ये अपनी गैंग है, ठीक है? और ये मिस्टर लल्लू प्रसाद है। आजा मिस्टर लल्लू प्रसाद, कैसे हो? ठीक हो? और तुम? ठीक है, यहीं बैठना और आज खाना खुना खा लो। कुछ मैं भी लेकर आया हूँ, ठीक है? वो भी देता हूँ और फिर यहीं बैठना है, ठीक है? बाइक देखनी मेरी पूरे रात को, ठीक है? चलो। तो दोस्तों, डेली का रूटीन रहता है मेरा सुबह शाम का, छुट्टी के दिन का भी और अभी का भी। तो अभी मैं करूँगा बर्तन साफ़। जिसको बर्तन साफ़ करने नहीं आते हैं वो सीखना चाहते तो मुझे कांटेक्ट करें, ठीक है? उसके बाद खाना बनाने का आगे का प्रोसेस शुरू हो जाएगा। तो अभी साफ़ करता हूँ मैं बर्तन, करना पड़ता है। सबसे मुश्किल काम पता क्या होता है? प्याज काटना, और आंखों में जब लगता है ना ये, ओहो हो, हालत ख़राब हो जाती है, ठीक है? उसके बाद ये टमाटर काटो, फिर लहसुन काटो, फिर अदरक काटो, ठीक है? और फिर हरी मिर्ची बेचारी सूख गई है। चलो, ये धोता हूँ, ये काटता हूँ। तो दोस्तों, अपना आज का भोजन तैयार हो गया। तो टमाटर प्याज वाले जो मैंने बनाए हैं अभी चावल, वो कुछ इस तरह से बने हैं। तो इसके ऊपर मैंने थोड़ा सा देसी घी डाल दिया। तो चलिए अब इसकी टेस्ट करते हैं, मतलब आई मीन टेस्ट करते हैं कि कैसा बना है। बहुत ज़्यादा गर्म है पर बहुत अच्छा बना है यार, बहुत बढ़िया। हाँ, मम्मी के हाथ का खाने का तो टेस्ट अलग होता है, बट हम जो बना लेते हैं वो बना लेते हैं और खा लेते हैं, खाना पड़ता है। तो ऐसी ज़िंदगी होती है थोड़ी, जब आप ऑफिस भी जा रहे हो, काम भी कर रहे हो, सारी चीज़ें कर रहे हो, तो ऐसा करना पड़ता है। आज भूख जल्दी लग पड़ी थी, 8 बजने वाले हैं, तो जल्दी से मैं खाना ख़त्म करता हूँ और फिर आपसे मिलता हूँ। तो आज का डिनर हो गया डन, और बर्तन अभी साफ़ नहीं करूँगा, अभी दिल नहीं है। अभी थोड़ी सी चॉकलेट खाऊंगा, ऑफिस से लेके आया था, ठीक है? तो यार, यही मेरी सुबह शाम की रूटीन रहती है। हाँ, कभी कभी कुछ नया करता हूँ। अभी कुछ काम करूँगा ऑनलाइन, और फिर कुछ बुक्स पढ़ूँगा, और फिर एज़ यूजुअल सोने वाला काम हो जाता है। तो ऐसे ही मैं रोज़ की मेरी दिनचर्या रहती है। तो आप लोग ज़रूर इस चीज़ पर गौर करिएगा कि कॉर्पोरेट लाइफ कैसी होती है ना। वीडियो मैं शूट करता हूँ क्योंकि ये मेरी एक हॉबी भी है, और मैं ट्रैवल करता रहता हूँ तो ट्रैवल वीडियोस ज़्यादा बनाता हूँ। तो कल से मैंने सोचा था कि अब डेली ब्लॉग भी बनाया करूँगा, तो आपके लिए ये भी सही। काफ़ी लोगों ने मुझे डीएम कर रखा है कि सर बहुत अच्छा ब्लॉग बना है, ठीक है? क्योंकि मैंने कुछ ज़्यादा उसमें किया नहीं, जैसा है वैसा है, ठीक है? जैसा पढ़े हैं, सामान पड़ा है, जैसे का जैसे वैसे का वैसे ही है।
तो डू फॉलो, सब्सक्राइब, like and share. Okay, bye bye, take care, over and out.